आपके पास सैमसंग गैलेक्सी S24 है, 24 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप कीबोर्ड का साउंड कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ पे नंबर टाइप करते हैं ना, टाइपिंग, तो आप सुन सकते हैं कि टाइपिंग का साउंड आ रहा है और वाइब्रेशन आ रही है। इसको टर्न ऑफ करने के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, क्लिक कर लेंगे, स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पे सिस्टम वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। अब टच का जो वाइब्रेशन है इसको यहाँ से बंद कर लेंगे, सॉरी कीबोर्ड का टच का वाइब्रेशन यहाँ से बंद कर लेंगे। सैमसंग कीबोर्ड बंद हो गया। अब रही बात साउंड की, तो यहाँ पे सिस्टम साउंड पे आप क्लिक करेंगे, सैमसंग कीबोर्ड के ऑप्शन को बंद कर देंगे, बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे कीबोर्ड ओपन हो गया है, तो अब यहाँ पे जो भी आप टच कर रहे हैं देख सकते हैं, लिख रहे हैं ना, तो ना तो साउंड आ रहा है ना ही वाइब्रेशन आ रहा है। तो इस टाइप से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।